तो गाइस अभी मैं अपना उस शॉप में और आज आपको बताने वाला को क्लच प्लेट गाड़ी का कैसे सेट करते हैं। तो चलिए ये रहा गाड़ी का क्लच प्लेट और इसको सेट कैसे किया जाता है वो आपको बताते हैं। चलिए देखिए वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। तो ऐसे ही क्लच प्लेट को पिनियन में सेट किया जाता है, फिर उसके बाद सेट अच्छे से करने के बाद नट बोल्ट डाला जाता है और ठीक से टाइट करने के बाद उसका रेंज ऑटोमेटिक बढ़ जाता है। तो गाइस ऐसे वीडियो के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो आते रहेगा मैकेनिकल वीडियो, तो चैनल को जरूर। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।